वैसे तो बच्चे बाहर का खाना खाते हैं, लेकिन जिनको अभी तक आदत पड़ी हुई है घर का खाना खाने के लिए, उनके लिए ये ख़बर है कि साग बाज़ार में आ चुका है। आप अभी जाएं बाज़ार से साग लाएं और उसको पकाएं और ख़ुद ही तड़का लगाएं। क्योंकि जब कोई भेजेगा आपको तो बग़ैर तड़के ही भेजता है, तो फ़ायदा क्या ऐसे साग का। इससे बेहतर है बंदा अपनी मेहनत से खुद लाए, धोए, पकाए और एंजॉय भी करे और फिर इंजॉय भी करे और तड़का भी घर दा लाए। बहुत शुक्रिया।